हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। अभी सुबह का टाइम हो रहा है। हम निकल चुके अपने घर से। टाइम हो रहा है सुबह के 7 बज रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं आगरा। और अभी हमें आगरा में कुछ काम है, तो चलते हैं। देखते हैं रास्ते में क्या क्या होता है। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। तब तक आप नज़ारे के मज़े लीजिए। तो अभी हम पहुंच चुके हैं, जैसा आप देख सकते हैं, करनाल बाईपास। अभी हम जाएंगे कश्मीरी गेट की तरफ से, क्योंकि हमें आगरा जाना है। तो हम यमुना एक्सप्रेस वे पकड़ेंगे। तो बोर्ड देख सकते हैं हम, कश्मीरी गेट ISBT। ये अब मौसम भी बहुत बढ़िया हो गया है। ऐसा लग रहा है अभी बारिश बारिश हो जाएगी। ये देखिए क्या झूला। क्या बढ़िया सुंदर सा गेट बना रखा है। नोएडा में आपका स्वागत है। हम नोएडा पहुंच चुके हैं और ये दोनों तरफ पेड़ पौधे ही पौधे लगा रखे हैं। इनकी वजह से थोड़ा सा जगह अच्छी लगती है, एक वाइब आती है। मौसम कैसा बढ़िया सा हो रखा है। ये अच्छा हो गया, मैं आज जाकर जाना था तो मौसम भी एकदम बढ़िया हो गया। बस बारिश और मिल जाए तो क्या मज़ा आ जाएगा। ये देख सकते हो, ये देखो पुल पे क्या ब्रिज पे क्या कलर कर रखा है, ऊँची ऊँची बिल्डिंग है। चलो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में।
सर्विस स्टेशन है सारा, ये ट्रेनें खड़ी हुई हैं यहाँ पे। एक सेकंड दिखाता हूँ मैं, ये देखो, ये देखो, एक बार दिखाऊं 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 दिखाऊं, देखो देखो, अरे जूम हो जा, ये देखो, ये सारी सर्विस होती है ट्रेन की यहाँ पर। पंचर हो रही है ट्रेन हो रही, दिखाऊं, ये देखो ये पंचर हो रखी है ट्रेन। ये इधर ये रेलवे स्टेशन है आगरा का, ये ट्रेन खड़ी हुई है ना, ये अभी इसकी टाइमिंग है, उसके बाद चलेगी। ये वो जाने लो, और जूम करूं, नहीं इससे ज़्यादा जूम नहीं हो, आईफोन नहीं है ना, सॉरी गाइस, इससे ज़्यादा जूम नहीं हो सकता। देखो ये ट्रेन, चलो फिर मिलते हैं।
है।